चलिए अब एक प्रॉब्लम एक छोटा सा और करते हैं. दिस इज अ टेबल केप्ट विथ अ ब्लॉक, अ रफ टेबल केप्ट विथ अ ब्लॉक. ऑन द साइड नाउ द ब्लॉक इज टाइड विथ अ स्ट्रिंग and in turn this string is tied to another block. Now this is the complete system. It looks like this. This is mass m naught is equal to 6 kg. This is mass m1 is equal to 4 kg. And this is mass m2 is equal to 2 kg. Now the coefficient of friction between this block and the table is 0.1. Now we had asked what is acceleration of the system. Is system ka acceleration kya hoga, kis direction mein hoga, kitna hoga. Now this is the situation, this is the question. This is a rough horizontal, this is a rough table. Figure ko bade dhyan se dekhiye. A rough table mounted with two pulleys on two ends. On this rough table, we have got a block of mass m naught having mass of 6 kg placed like this. This block is tied with the two ropes. This rope passes over the pulley tied to another block of mass m1 which is having mass of 4 kg. And this string is tied to another block of mass m2 having mass of 2 kg. Now this is the system. Ab is system ka acceleration कितना होगा, किस डायरेक्शन में होगा. दिस इज सिंपल वन ऑफ अ सिंपल प्रॉब्लम. कोई बहुत कठिन नहीं है, कोई डिफिकल्ट नहीं है. मैंने बस समझाने के लिए न्यूटन्स लॉ और फ्री बॉडी डायग्राम उन सबको बनाने का तरीका भी बताऊंगा और सिचुएशंस को डील करने का तरीका बताना चाहता हूं. बस सबसे पहले दिस 4 kg मास, दिस 2 kg मास. ऑब्वियसली ये सिस्टम इस डायरेक्शन में एक्सीलरेट करेगा. Acceleration of this block would be in downward direction, of this block would be in horizontal direction, of this block would be in upward direction. ये बात जो हमने comment की जी करी है masses की values को देखकर करी है. M1 mass 4 kg, it's heavier than M2 mass which is 2 kg. So this block would pull the system down. इसके नीचे आने की वजह से यह ब्लॉक आगे की तरफ जाएगा और यह ब्लॉक ऊपर की तरफ जाएगा. और खास बात, सिंस देयर इज अ स्ट्रिंग, तो इसका एक्सीलरेशन ए यदि डाउनवर्ड डायरेक्शन में होना है तो इसका एक्सीलरेशन ए हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में होना है और इसका एक्सीलरेशन ए अपवर्ड डायरेक्शन में होना है. दिस इज द सिचुएशन. अब मैं फ्री बॉडी डायग्राम बनाऊंगा, तीन फ्री बॉडी डायग्राम बनाऊंगा मैं, मास m1 का, मास m2 का और मास m0 का. यह मास m1, उसका फ्री बॉडी डायग्राम, इधर मास m0 उसका फ्री बॉडी डायग्राम और इधर मास m2 उसका फ्री बॉडी डायग्राम. मास m1 ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से m1g डाउनवर्ड डायरेक्शन में, टेंशन t1 अपवर्ड डायरेक्शन में और इसकी वजह से यह एक्सीलरेशन a डाउनवर्ड डायरेक्शन. इस ब्लॉक को टेंशन t1 इस स्ट्रिंग की वजह से इस डायरेक्शन में, टेंशन t2 इस स्ट्रिंग की वजह से इस डायरेक्शन में, m0g
in downward direction, normal reaction n, or since it's accelerated with acceleration of A in this direction, hence frictional force mu n would act in this direction. Or is block ke liye main kahunga T2 upward direction mein, M2G downward direction mein, or acceleration A in upward direction. इस तरीके से यह सारी फ्री बॉडी डायग्राम और उन फ्री बॉडी डायग्राम पर सारी फोर्सेस एक्सटर्नल फोर्सेस दिखाई गई है. उन फ्री बॉडी डायग्राम में पार्टिकल के एक्सीलरेशन को दिखाया गया है. अब मैं इक्वेशंस बना देता हूं. इस ब्लॉक के लिए मैं इक्वेशन लिखता हूं T1 और M1G माइनस T1 is equal to M1A. M1G is accelerating force, T1 opposing force, M1G minus T1 is M1A. While for this block, T1 minus T2 minus frictional force would be equal to M0A. While for this block, T2 minus M2G is equal to M2A. अब मैं इन तीनों इक्वेशंस को ऐड करूंगा, मगर इन तीनों इक्वेशन को ऐड करने से पहले मैं फ्रिक्शनल फोर्स की वैल्यू को सोच लेता हूं. फ्रिक्शनल फोर्स इज म्यू एन, but n is equal to m0g, so this is mu naught into or mu into m0g. This is the frictional force. Main ek aur baat likhta hu. Normal reaction here, normal reaction is m0g, or frictional force jo act karega waha mu n or mu M0G. अब मैं इन तीनों इक्वेशंस को ऐड कर देता हूं इन ऑर्डर टू सॉल्व. T1 से T1 कैंसल, T2 से T2 कैंसल, एंड विल लैंड अप विद दिस इक्वेशन. M1G माइनस FR माइनस M2G इज इक्वल टू M1 प्लस एम नॉट प्लस M2 इंटू ए. और अब FR की जगह पर मैं यह वैल्यू लिख दूं, M1G माइनस M2G माइनस FR की जगह म्यू M0G इज इक्वल टू M1 प्लस M2 प्लस M0 इंटू ए. Or acceleration is equal to m1 minus m2 minus mu m0 g upon m1 plus m2 plus m0. This would be the acceleration of this system. हम इसे कैलकुलेट कर देते हैं. एक्सीलरेशन इज इक्वल टू m1 इज 4 kg माइनस 2 kg माइनस 0.1 इंटू 6 होल अपॉन 4 प्लस 2 प्लस 6 इंटू 10. 0.1 into 6 is 0.6, 2.6, 4 minus 2.6 is 1.4. Acceleration is equal to 1.4 into 10 by 12 meters per second. Or acceleration, the final answer is 14 by 12
or 7/6 meters per second. This is the acceleration of this system. यह 7/6 meters per second से नीचे है, यहाँ आगे की तरफ और यहाँ ऊपर की तरफ. इस तरीके से यह सिस्टम पूरा एक्सीलरेट करेगा. पूरे प्रॉब्लम को बड़े ध्यान से देखिए. यह एक सिंपल सा प्रॉब्लम था, सिर्फ इसलिए दिया था जिससे कि न्यूटन्स लॉ का भी एक रिवीजन हो जाए. फ्री बॉडी डायग्राम बनाना, एक्सीलरेशन इंडिकेट करना, फोर्सेस इंडिकेट करना और उनमें इक्वेशंस बनाना, उनको सॉल्व करना समझ में आ जाए. अच्छा, इधर एक बात और जरूर नोट की जाए. दिस कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन जो इधर बात चल रही है, इट्स काइनेटिक और डायनामिक कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन. इस जगह पर जिस कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन की बात चल रही है, इट्स काइनेटिक और डायनामिक कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन, क्योंकि इस ब्लॉक को हम मूव करते हुए देख रहे हैं, एक्सीलरेट करते हुए देख रहे हैं. और इस केस में जब हम फ्रिक्शनल फोर्स इक्वल टू म्यू एन लिखते हैं, तो यह काइनेटिक फ्रिक्शनल फोर्स होती है. और इस जगह जो कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन है, वह काइनेटिक कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन है. एक्सीलरेशन डिटरमाइन करके बताया गया है. प्लीज नोट इट डाउन. चलिए अब मैं एक लास्ट प्रॉब्लम, इलस्ट्रेटिव प्रॉब्लम फ्रिक्शन से रिलेटेड और बताता हूं. इसी के साथ फ्रिक्शन की जो थ्योरी पोर्शन है, जो कंसेप्ट पोर्शन है, जो मुझको समझाना है, वो फिनिश हो गया है. ऑल्दो आपके लिए यह चीज फिनिश नहीं हुई है, यू नीड टू प्रैक्टिस लॉट ऑफ न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स फ्रॉम द स्टडी पैकेज विच आई डिलीवर्ड यू. ये जो स्टडी पैकेट मैं आपको दे रहा हूँ, इस स्टडी पैकेट को सॉल्व करो, इसमें से जितने प्रॉब्लम्स कर सकते हो करो. जितने अधिक से अधिक प्रॉब्लम आपसे बन जाते हैं, बहुत अच्छी बात. जो प्रॉब्लम नहीं बन पाते हैं, उनको हम डिस्कस करेंगे और उनको डिस्कस करने के दौरान और भी कोई कंसेप्ट है तो वह भी क्लियर हो जाएंगे. आपके कहीं पर कोई मिसकंसेप्शन डेवलप हो गए तो वह भी सुधर जाएंगे. चलिए अब मैं इस चैप्टर की थ्योरी पोर्शन को फिनिश करता हूँ आखिरी एक प्रॉब्लम से. इस प्रॉब्लम को बड़े ध्यान से देखिए. This is a wedge. मैं एक वेज बना रहा हूं. This is a wedge. Isosceles नहीं बनाना है मुझे, कुछ इस तरह का वेज है जिसमें यह एंगल तो है 60 डिग्री और यह एंगल है 45 डिग्री. इसके ऊपर इधर यह मैंने पुली और इस पर एक ब्लॉक है. इट्स मास इज 10 केजी. इस स्ट्रिंग से इस तरह से बंधा हुआ और यह स्ट्रिंग इधर जा रही है. इधर एक ब्लॉक है. इट्स मास इज 15 केजी. हियर द कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन इज म्यू 1 व्हिच इज √3. And here the coefficient of friction mu 2 is √2. इसे मैं मास m1 कह देता हूं, इसे मैं मास m2 कह देता हूं. Now this is the system. This is a rough wedge. Rough wedge placed with blocks on the two side. आप सबसे पहली बात देखें कि कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन इधर कुछ और है म्यू 1 √3, इधर कुछ और है म्यू 2 √2.
कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन अलग इसलिए है क्योंकि M1 ब्लॉक किसी और मटेरियल का हो सकता है, M2 ब्लॉक किसी और मटेरियल का हो सकता है, मटेरियल के डिफर कर जाने से कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन में डिफरेंस आ जाता है। और यह इस तरीके से बना हुआ सिस्टम है। अब हमसे पूछा गया व्हाट इज द एक्सीलरेशन ऑफ द ब्लॉक्स, एक्सीलरेशन ऑफ ब्लॉक्स ऑन रफ वेज, इस रफ वेज के ऊपर। यह रफ वेज बिल्कुल फिक्स है, यह बिल्कुल फिक्स है, यह मूव नहीं कर सकता। इसके ऊपर यह दोनों जो ब्लॉक्स है इनका एक्सीलरेशन क्या होगा, हमसे यह बात पूछी गई है। अब वी नीड टू सॉल्व। वैसे तो फ्रिक्शन जिनने बहुत अच्छी तरह से पढ़ रखा है, समझ रखा है, देख रखा है, जिनने ढेर सारे प्रॉब्लम्स कर रखे हैं, ऐसा कोई सा भी एक एक्सपर्ट पर्सन तो देखकर ही जवाब दे देगा। एक एमेच्योर को जो नया नया 11th क्लास में आया है, जो नया नया न्यूटन्स लॉस को पढ़ा है, फ्रिक्शन को अभी अभी पहली बार ही पढ़ रहा है, सुन रहा है, उसको तो देखकर कुछ भी बोलने में बताने में समय लगेगा। ही विल सॉल्व लॉट ऑफ थिंग्स, और वो सॉल्व जो करेगा वो भी पूरा बताऊंगा। बट द सेम पर्सन जो आज बिल्कुल अमेच्योर है, 6 महीने के बाद जब वो अच्छी तरह से फ्रिक्शन को पढ़ लेगा, खूब सारे प्रॉब्लम्स कर लेगा, कंसेप्ट बिल्कुल सॉलिड तरीके से दिमाग में बन जाएगा, समझ में आ जाएगा, एक फिजिक्स का एक फील प्रॉपर आ जाएगा, उसके बाद तो ऐसी सिचुएशन में देखकर ही बताया जा सकता है कि क्या आंसर होएगा। इनफैक्ट देखकर ही कोई भी यह बोल देगा कि ये दोनों ब्लॉक हिलेंगे भी नहीं, ना तो यह ब्लॉक नीचे जाएगा ना यह ब्लॉक नीचे जाएगा, कहीं कोई मूवमेंट नहीं होगा, एक्सीलरेशन वुड बी जीरो, द सिस्टम वुड रिमेन एट रेस्ट। मगर ऐसा बोलने के लिए क्या थॉट प्रोसेस होएगा, क्या सोचा जाएगा, उसी बात को मैं समझाना चाहता हूं। एक अमेच्योर किस तरीके से इसको सोचना चालू करेगा और फाइनली किस तरह से कंसेप्ट को डेवलप करेगा, मैं इस बात को समझाऊंगा। देखिए, सबसे पहले हम यह बात सोचेंगे, सिंस इट्स अ वेज तो यह सिस्टम तो इधर भी जा सकता है और यह सिस्टम इधर भी एक्सीलरेट कर सकता है। मुझे दोनों ही तरफ के एक्सीलरेशन के लिए सिचुएशन को चेक करना पड़ेगा और कंपलसरी। लेट्स अज्यूम सिचुएशन वन और एजम्पशन वन। फर्स्ट एजम्पशन कि यह सिस्टम में एक्सीलरेशन इस तरफ है ए से, तो यह वेज ऊपर की तरफ ए से जा रहा है। अब मैं फ्री बॉडी डायग्राम बनाऊंगा। फ्री बॉडी डायग्राम मैं 10 केजी ब्लॉक का बनाऊंगा इधर और 15 केजी ब्लॉक का बनाऊंगा इधर। देखिए, सबसे पहले फोर्सेस इंडिकेट करता हूं। 10 केजी ब्लॉक के लिए एक 10G इस तरफ या M1G ही लिखता हूं, चलिए, और एक नॉर्मल रिएक्शन N1 इधर और टेंशन T इस तरफ। A से एक्सीलरेशन इस तरफ है इसलिए फ्रिक्शनल फोर्स इस तरफ μ1 N1। यह सब होगा और इधर ही हम क्या करते हैं, M1G को रिजॉल्व करके भी दिखा देते हैं। M1G cos 60 और M1G sin 60। अब मैं इसके लिए फ्री बॉडी डायग्राम बना देता हूं। M2G वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन में
नॉर्मल रिएक्शन N2, इस तरफ टेंशन T, पीछे की तरफ एक्सीलरेशन A, आगे की तरफ, और जब एक्सीलरेशन A इस तरफ है तो फ्रिक्शनल फोर्स इस पर पीछे की तरफ लगेगा म्यू टू एन टू। और अब एम टू जी को भी हम इधर रिजॉल्व करके दिखा देते हैं। एम टू जी साइन 45, एम टू जी कॉस 45। अब देखिए दोनों में इस जगह पर मैं कहता हूं नॉर्मल रिएक्शन N1 इज इक्वल टू एम वन जी कॉस 60, इस जगह पर नॉर्मल रिएक्शन N2 इज इक्वल टू एम टू जी कॉस 45। अब इस जगह पर फ्रिक्शनल फोर्स एफ आर वन विच इज म्यू वन एन वन इज म्यू वन एम वन जी कॉस 60, इस जगह पर एफ आर टू इज म्यू टू एन टू इट्स म्यू टू एम टू जी कॉस 45। अब देखिए मैं इक्वेशन लिखता हूं, ये इक्वेशन तो रहेगी, इधर एक्सीलरेशन एम टू जी साइन 45 की वजह से और टेंशन टी अपोज करेगा, एम टू जी साइन 45 माइनस टी इज इक्वल टू एम टू ए, और इस जगह पर मैं लिखूंगा टेंशन टी एक्सीलरेट करेगा, टेंशन टी माइनस एम वन जी साइन 60 इज इक्वल टू एम वन ए, और सॉरी फ्रिक्शनल फोर्स भी होगा वहां, मैं फ्रिक्शनल फोर्स नहीं लिखा हूं दोनों ही जगह, दोनों जगह पर फ्रिक्शनल फोर्स माइनस में आएगा, इस जगह पर माइनस फ्रिक्शनल फोर्स इज म्यू टू एन टू, म्यू टू एम टू जी कॉस 45 इज इक्वल टू एम टू ए, और इस जगह पर माइनस म्यू वन एम वन जी कॉस 60 इज इक्वल टू एम वन ए। नाउ इन ऑर्डर टू सॉल्व देम I'll simply add them. मैं इन दोनों equations को add कर देता हूं तो T से T cancel हो जाएगा, acceleration मुझे determine करना है, और अब जो मुझे दिखने लगेगा G throughout common M2 sin 45 M2 sin 45 minus mu2 M2 cos 45 माइनस एम वन साइन 60 माइनस म्यू वन एम वन कॉस 60 होल इन टू जी इज इक्वल टू एम वन प्लस एम टू इन टू ए, एम वन प्लस एम टू इन टू ए। मैं यह इक्वेशन बनाऊंगा और फिर इस इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए मैं वैल्यू सब्स्टिट्यूट करूंगा और ए की वैल्यू डिटरमाइन करूंगा। दिस एक्सीलरेशन वुड बी इक्वल टू एम टू के लिए मैं लिखूंगा 15, साइन 45 के लिए रूट टू, माइनस म्यू टू के लिए मैं रूट टू इन टू 15 बाय रूट टू, माइनस एम वन के लिए 10 इंटू साइन 60 के लिए रूट थ्री बाय टू, माइनस म्यू वन के लिए रूट थ्री इंटू 10 इंटू रूट थ्री बाय टू होल अपॉन 15 प्लस 10। इसे सॉल्व करके देख लीजिए, जरा आप इसे सॉल्व करके देख लीजिए, जब आप इसे सॉल्व करेंगे 15 बाय रूट टू माइनस 15 माइनस 5 रूट थ्री
minus 30 by 2, that is 15 by 25. You will get this acceleration as negative value. आपको यह acceleration negative value दिखेगा solve करने पर. Acceleration का negative होना मतलब आपने acceleration इस direction में लिया जरूर है, मगर इस direction में वह accelerate नहीं होगा. तो क्या इसका यह मतलब है कि वह opposite direction में accelerate होगा? नहीं, ऐसा भी नहीं है. फ्रिक्शन में इस डायरेक्शन में जब आपने एक्सीलरेशन लिया और इस डायरेक्शन में एक्सीलरेशन लेकर जब आपने इक्वेशंस बनाई और उन इक्वेशंस को सॉल्व करा और उन इक्वेशन को सॉल्व करने पर जब एक्सीलरेशन नेगेटिव आ जाए, तो एक्सीलरेशन नेगेटिव आ जाने का यह मतलब कदापि नहीं होता है कि वह सिस्टम अपोजिट डायरेक्शन में एक्सीलरेट होगा. एक्सीलरेशन नेगेटिव आ जाने का सिंपल सा यह मतलब होता है कि वह सिस्टम एज्यूम्ड डायरेक्शन में एक्सीलरेट नहीं करेगा. इसका सिंपल सा मतलब है इट वुड नॉट एक्सीलरेट इन एज्यूम्ड डायरेक्शन. इट डज नॉट एक्सीलरेट in assumed direction if acceleration comes out to be negative value. इसका मतलब है कि यहां पर लगने वाला जो frictional force है, that is sufficient enough to prevent the relative motion. It's sufficient enough to prevent relative motion. मतलब वहां friction इस system को इस direction में accelerate नहीं होने देगा. अब फिर दूसरा सवाल, यदि इस direction में accelerate नहीं होएगा, तो क्या opposite direction में accelerate होएगा? चलिए उसे भी करके देख लेते हैं. अब हम क्या करते हैं, second assumption. अब हम second assumption लेते हैं और इस second assumption में हम acceleration की direction को उलट देते हैं. हम एक्सीलरेशन की डायरेक्शन को उलट देते हैं. अब एक्सीलरेशन की डायरेक्शन को उलट देने से इस नॉर्मल रिएक्शन m1g cos m1g sin इस पर कोई फर्क नहीं, इस टेंशन पर कोई फर्क नहीं. ये जो एक्सीलरेशन लिया, ये एक्सीलरेशन अपोजिट हो जाएगा. यह जो एक्सीलरेशन लिया, यह एक्सीलरेशन अपोजिट हो जाएगा. और इस एक्सीलरेशन के अपोजिट हो जाने से यह फ्रिक्शनल फोर्स की डायरेक्शन उलट जाएगी. इस फ्रिक्शनल फोर्स की डायरेक्शन उलट जाएगी. यह फ्रिक्शनल फोर्स की डायरेक्शन उलट जाएगी. बस आपने एक्सीलरेशन अपोजिट डायरेक्शन में लिया, तो जो फ्रिक्शनल फोर्स पहले इधर लग रही थी वो अपोजिट डायरेक्शन में, इधर जो इधर लग रही थी अपोजिट डायरेक्शन में. यह इक्वेशन अभी भी होल्ड करेगी, यह इक्वेशन अभी भी होल्ड करेगी. नॉर्मल रिएक्शन एन वन, नॉर्मल रिएक्शन एन टू, मैक्सिमम फ्रिक्शनल फोर्स जो अवेलेबल है वह अभी भी होल्ड करेगी, मगर यह इक्वेशन बदल जाएगी. अब नई इक्वेशन हम कैसे लिखेंगे, चलिए मैं लिखकर दिखा देता हूं. अब जो नई इक्वेशन हम लिखेंगे, मैं उसे इधर लिखता हूं, ज्यादा अच्छा रहेगा. अब मैं इस डायरेक्शन में एक्सीलरेट होते हुए ले रहा हूं, तो m1g sin 60 माइनस t माइनस म्यू वन एम वन जी कॉस 60 इज इक्वल टू एम वन ए. मैं यह इक्वेशन लिखूंगा इस फ्री बॉडी डायग्राम के लिए. एम वन जी साइन 60 माइनस टी माइनस म्यू वन एन वन इज इक्वल टू एम वन ए. अब इस ब्लॉक के लिए लिखता हूं, टी माइनस एम टू जी साइन 45 माइनस म्यू वन एम टू जी कॉस 45 इज इक्वल टू एम टू ए. और अब इन दोनों इक्वेशंस को जब मैं ऐड करूंगा, तो वंस अगेन जो इक्वेशन बनेगी वह इस तरह से बनेगी, एम वन साइन 60 माइनस
mu 1 m 1 cos 60 minus m 2 sin 45 minus mu 1 m 1 cos 45 whole into g is equal to m 1 plus m 2 into a. और वंस अगेन अब एक्सीलरेशन के लिए जब फाइनल इक्वेशन लिखी जाएगी इट वुड लुक लाइक दिस m1 sin 45 मैं वैल्यू सब्स्टिट्यूट करते हुए लिखूंगा m1 इज 10 into root 3 by 2 माइनस mu1 इज root 3 into 10 into root 3 by 2 minus m2 is 15 by root 2 minus root 2 into 15 by root 2 whole upon 15 plus 10. इस तरीके से equation बनेगी. Once again आप solve कीजिए. This acceleration once again comes out to be a negative value. इसे solve करने पर एक्सीलरेशन वंस अगेन नेगेटिव वैल्यू आ जाएगा. एक्सीलरेशन की वंस अगेन नेगेटिव वैल्यू आ गई. इसका क्या मतलब है? इसका यह मतलब है वंस अगेन यह ब्लॉक इस डायरेक्शन में भी, इस सेकेंड टाइम जो हमने एजम्पशन लिया, इस डायरेक्शन में भी यह ब्लॉक एक्सीलरेट नहीं करेगा. हमने इस डायरेक्शन में एक्सीलरेशन लिया, सॉल्व करने पर पाया एक्सीलरेशन नेगेटिव, इसका मतलब है इस डायरेक्शन में भी एक्सीलरेशन नहीं है. हमने अपोजिट डायरेक्शन में एज्यूम करा एक्सीलरेशन और फिर वंस अगेन सॉल्व करा, वंस अगेन सॉल्व करने पर नेगेटिव आया. वंस अगेन सॉल्व करने पर नेगेटिव आया, इसका मतलब यह सिस्टम इस डायरेक्शन में भी एक्सीलरेट नहीं करेगा. इसका मतलब ना तो इस सिस्टम को इस डायरेक्शन में एक्सीलरेट करना है, ना ही इस डायरेक्शन में एक्सीलरेट करना है. इसका मतलब इस सिस्टम को स्टेशनरी रहना है. दिस सिस्टम रिमेन्स स्टेशनरी, स्टेशनरी सिस्टम. इन दिस सिचुएशन कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन इज लार्ज इनफ. ये जो कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन है, इट्स लार्ज इनफ टू प्रोवाइड सफिशिएंट फ्रिक्शनल फोर्स एंड दैट इज इनफ टू मेंटेन इट्स स्टेबिलिटी, टू कीप इट स्टेशनरी. दैट फ्रिक्शनल फोर्स इज सफिशिएंटली लार्ज टू प्रिवेंट एनी सॉर्ट ऑफ रिलेटिव मोशन. इस जगह पर यह जो कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन है, इसकी इतनी अधिक वैल्यू को देखकर म्यू 2 रूट 2 दैट इज 1.4, म्यू 1 रूट 3 दैट इज 1.7, इतनी अधिक कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन की वैल्यू को देखकर कोई भी एक लर्नेड पर्सन, कोई भी एक समझदार पर्सन जिसने फिजिक्स को बहुत अच्छी तरीके से समझ रखा है, जिसने न्यूटन्स लॉ और फ्रिक्शन को बहुत अच्छी तरीके से समझ रखा है, जिसने इन सारी चीजों को बहुत प्रैक्टिस कर रखा है, कर करके देख रखा है, वो देखकर ही बता देगा कि इतना अधिक कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन होने पर वहां पर अवेलेबल फ्रिक्शनल फोर्स तो बहुत लार्ज हो जाएगा. और अवेलेबल फ्रिक्शनल फोर्स बहुत लार्ज यदि हो जाता है तो वो पूरे सिस्टम को मूव ही नहीं होने देगा किसी भी डायरेक्शन में. इस तरीके से जब आप बहुत प्रैक्टिस कर लोगे तो सिर्फ देख कर ही बता दोगे कि यह सिस्टम तो कहीं मूव ही नहीं करना है. एनीवे, आपको इस लेवल पर आने के लिए यू नीड टू प्रैक्टिस लॉट ऑफ न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स. मेरी थ्योरी इसी के साथ, इसी प्रॉब्लम के साथ फ्रिक्शन की इस लेवल पर थ्योरी समाप्त होती है. अब आप दिए गए स्टडी पैकेज को सॉल्व करो. ट्राई टू सॉल्व अ मिनिमम ऑफ 25 टू 50 प्रॉब्लम्स. कम से कम 25 प्रॉब्लम्स तो करना ही है. द सफिशिएंट फिगर वुड बी इफ यू कुड सॉल्व 50 और 55 प्रॉब्लम्स ओवर दिस कंसेप्ट ऑफ फ्रिक्शन.
आप लगभग 40-50 प्रॉब्लम्स जब कर लोगे फ्रिक्शन पर किसी अच्छी बुक से, अच्छे रेफरेंस से, जो मैंने मटेरियल दिया उसी से, उसी को आप पूरा पूरा कर लोगे तो आपको फ्रिक्शन पे एक अच्छी ग्रिप आ जाएगी, हर तरह के प्रॉब्लम्स आप कर पाओगे। आपसे जो जो प्रॉब्लम खुद से बन जाते हैं बहुत अच्छा, जो नहीं बन पाते हैं आप उनको मार्क कर लीजिए, हम क्लास में डिस्कस करते हैं, मैं उनको डिस्कस कराऊंगा, जो जो आप डाउट्स बोलेंगे सारे सारे डिस्कस करा दूंगा। और इसी के साथ यह फ्रिक्शन फिनिश हो जाता है। अच्छा, एक और बात, इट्स नॉट कंप्लीटली फिनिश्ड। मैं यहां नहीं कहता कि फ्रिक्शन हमने पूरी तरह से फिनिश कर दिया। जैसा मैंने बताया, फ्रिक्शन भी, अभी हमने स्टैटिक फ्रिक्शन और काइनेटिक फ्रिक्शन की बात करी है, इसके बाद रोलिंग फ्रिक्शन भी होता है, मगर अभी हमने रोलिंग फ्रिक्शन को कोई बहुत ज्यादा डिस्कस नहीं करा है। हम 11th स्टैंडर्ड में ही आगे रोटेशनल डायनामिक्स चैप्टर पढ़ने वाले, रोटेशनल डायनामिक्स चैप्टर में हम रोलिंग फिनोमेना पढ़ेंगे। वहां जब हम रोलिंग फिनोमेना पढ़ेंगे वहां पर रोलिंग फ्रिक्शन भी देखेंगे और रोलिंग फ्रिक्शन पर बेस्ड प्रॉब्लम्स भी देखेंगे। इस तरीके से इस चैप्टर को हमने दो पार्ट में डिवाइड कर रखा है। अभी हम जो ट्रांसलेटरी मूविंग बॉडी से अभी हम उनके पर फ्रिक्शन का इफेक्ट को देख रहे हैं, समझ रहे हैं। अभी हम स्टैटिक फ्रिक्शन और काइनेटिक फ्रिक्शन को समझ लिए हैं, रोलिंग फ्रिक्शन आगे के चैप्टर्स में अपने आप कवर अप होगा। अभी आप उस स्टडी पैकेज को पूरा पूरा कीजिए। आई विश यू ऑल द बेस्ट। आप अधिक से अधिक प्रॉब्लम्स कीजिए, अधिक से अधिक प्रॉब्लम आप स्वयं से हो जाने चाहिए, फिर जो आपके डाउट्स रहते हैं उनको मार्क कीजिए। विल डिस्कस एट सुटेबल टाइम। मैं लगभग 6-7 दिन का समय दूंगा और जो भी अगला संडे आ रहा है या उसके बाद वाला संडे आ रहा है मैं पहले से आपको बता दूंगा, उसी दिन मैं डिस्कशन कराऊंगा। हमारा डिस्कशन लगभग 1.5 या 2 घंटे का चलेगा। 1.5-2 घंटे में आप जितने डाउट्स पूछेंगे मैं वो सारे सारे सॉल्व कर दूंगा। दैट्स ऑल फॉर टुडे। गुड बाय। गुड डे। बाय बाय। ऑल द बेस्ट।